इंडियन टेस्टी रेसिपीज़ में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं रेस्टोरेंट स्टाइल ग्रीन चिकन, जिसे हरियाली चिकन भी कहते हैं। ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बार बार बनाने पर मजबूर हो जाओगे और रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत भी नहीं होगी। ग्रीन चिकन बनाने के लिए हमने 500 ग्राम 500 ग्राम चिकन ले लिया है, जिसे हमने अच्छी तरह से धो लिया है। ये 100 ग्राम दही है, 1 कटोरी पुदीना है, 1 कटोरी हरा धनिया है, 10 से 12 लहसुन है, सेम क्वांटिटी में अदरक है, 4 हरी मिर्च है, 2 प्याज है जिसे हमने मोटा मोटा काट लिया है। इन सबको मिलाकर हमें हरी चटनी बनानी है। खड़ा गरम मसाले में 5 तेज पत्ते हैं, 5 इलायची है, 10-12 दाने काली मिरी के हैं, 8-9 लौंग है, 1/4 छोटी चम्मच शाहजीरा है, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा है पाउडर है, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर है, आधी छोटी चम्मच नमक है और ग्रीन फूड कलर है 1 चुटकी। ये वाला फूड कलर हमने यूज़ किया है। 2 बड़े चम्मच तेल है, धुआं देने के लिए कोयला है और आधा छोटी चम्मच कसूरी मेथी है। मिक्सर में सबसे पहले हम लहसुन डालेंगे, फिर अदरक, हरी मिर्च, प्याज, हरा धनिया, पुदीना और फिर दही डालेंगे। इन सबको मिलाकर हमें हरी चटनी पीस लेनी है। ये हमने हरी चटनी पीस ली है। कढ़ाई में हम तेल गरम कर लेते हैं। उसमें सारे खड़े गरम मसाले डाल देंगे। और इसे अच्छी तरह थोड़ी देर भून लेंगे। हमारा खड़ा गरम मसाला अभी भून चुका है, उसकी अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें ग्रीन चटनी डालेंगे और 10 मिनट तक धीमी आंच पर ग्रीन चटनी को हिलाकर अच्छी तरह से भून लेंगे। हमारी ग्रीन चटनी भून चुकी है। अब हम इसमें नमक, ग्रीन कलर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डाल देंगे और फिर धीमी आंच पर 10 से 15 मिनट तक इसे हिला हिलाकर भून लेंगे। हमारा मसाला अभी भून चुका है, 10-15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे। 5 मिनट हाई फ्लेम पर चिकन को मसाले के साथ अच्छी तरह भूनेंगे। चिकन को अच्छी तरह मसाले में भून लेंगे। धीमी आंच पर हमारा चिकन मसाले में अभी भून चुका है। इसमें हम अब पानी ऐड करते हैं। 2 हरी मिर्ची अक्खी खड़ी डाल देंगे
और जितनी हमें ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर देखिए, हमें जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी डालें। पानी डालने के बाद फिर 10 से 15 मिनट तक चिकन पकने के लिए धीमी आंच पर छोड़ दें। हमें और पानी चाहिए तो हम थोड़ा सा और पानी ऐड कर रहे हैं यहाँ। और अब धीमी आंच पर 15 मिनट तक पकने के लिए इसे छोड़ देते हैं। हमारा चिकन अभी पक चुका है। हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे और हिलाएंगे। गैस के फ्लेम को अभी ऑफ कर देंगे। एक कटोरी रखेंगे बीच में। इस तरह से बीच में, उसमें जलता हुआ कोयला रखेंगे और कोयले के ऊपर गरम घी डालेंगे। जैसे ही धुआं निकलने लगे उस पर ढक्कन ढक देंगे। सुराख से धुआं ना निकले इसलिए हमने माचिस की तीली लगा दी है। कोयले के धुएं की बहुत अच्छी खुशबू इस चिकन में आती है। 15 मिनट तक इसे ढका रहने दें। 15 मिनट हो चुके हैं। इस कटोरी को हम अब निकाल लेंगे। हमारा ग्रीन चिकन बनकर तैयार है। इसे हरियाली चिकन भी कहते हैं। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का रेड कलर का बटन दबा दें।